हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरे को अभी जस्ट पीआर रिसीव हुए हैं एंड मैंने सोचा कि क्यों ना आई डू अ पीआर अनबॉक्सिंग वीडियो। मेरे को वीडियो बहुत टाइम से हर लड़की का सपना होता है एक पीआर अनबॉक्सिंग वीडियो बनाने का, तो मेरा भी था। हियर आई एम। तो मेरा बेसिकली एक होता है, मैंने एक ऐसा कार्टून ले रखा है जिसके अंदर मैं अपने सारे जो भी मेरे को पीआर आते हैं मैं सब इसके अंदर डाल देती हूँ। पूरा फिल हो रखा है ये। मैं एक एक करके दिखाती हूँ कि मेरे को क्या क्या रिसीव हुआ है इस पूरे वीक में। मेरे को बेसिकली इस पूरे वीक में इतने सारे रिसीव हुए हैं एंड लेट मी शो यू गाइस। अगर आप पीछे डेकोरेशन देख सकते हो, ये पूरा क्रिसमस का डेकोरेशन है जो मम्मी ने करा है, मैंने नहीं करा। बट एंड ये पूरी मेकअप ये सब कुछ मैंने जीवा के कैंपेन है क्रिसमस के लिए, तो मैं उसके अंदर सेलेक्ट हुई थी, तो उसका मेरे को पीआर आया था, तो मैं उसकी वीडियो अभी जस्ट बना के खत्म हुआ है एंड बहुत मेहनत लगी, 3 घंटे लग गए। तो ये पूरा डेकोरेशन हुआ, बहुत मेहनत से क्रिसमस ट्री मिला मुझे। और फिर मेरे को जो इस बार क्रिसमस के लिए पीआर आया था जीवा से, वो ये इयररिंग्स है। तो जीवा के पीआर में आज हम खुद से चूज कर सकते हैं ज्वेलरी हमें कौन सी चाहिए। तो मैंने ये वाली इयररिंग्स मंगवाई थी जो बहुत सुंदर लगी मेरे को, बहुत सुंदर, कितनी क्यूट लग रही है। मेरे को जीवा से ऑलरेडी बहुत बार पीआर आ रखा है। ये पूरा जो पैकेट है जीवा का, इसी से भर रखा है मैंने। इतने सारे पीआर आ रखे हैं, 1 2 3 4 5, बहुत बार आ रखे हैं। ये था जीवा का पीआर। उसके बाद नेक्स्ट मेरे को आया था स्टेज से, ये मेरे को आज ही रिसीव हुआ है। तो स्टेज के साथ मैंने स्टोरी कैंपेन करा था, ये उसका पीआर है। स्टेज से मेरे को 3 चीजें रिसीव हुई पहले वाले में। फर्स्ट इज देयर चीक मी मल्टीपर्पज ब्लश स्टिक और नेक्स्ट इज देयर लिप क्रेयॉन। चीक टिंट का शेड है 03 स्पैंक, इसे नाम क्यों रख रहे हो भाई। उसके बाद आई विल शो यू द एप्लीकेशन जो मैं ऑलरेडी ट्राई कर चुकी हूँ, बट लेट मी ट्राई इट अगेन। ओके, दिस इज नाइस, इसका ये शेड अच्छा है। नेक्स्ट लिप क्रेयॉन का शेड ट्राई करते हैं। ओ माय गॉड, ये क्या कर दिया मैंने। मेरे को ये वाला शेड इतना पसंद नहीं आया, मेरे को न्यूड शेड इतने पसंद आते नहीं है, तो ये इसका न्यूड शेड है थोड़ा सा। इसका शेड है, उनका नेक्स्ट शेड है रॉयल्टी रूबी, रॉयली रूबी, जो मैंने ऑलरेडी लगा रखा है, जो मेरे को अच्छा लगा। ये वाला शेड मेरे को अच्छा लगा इनका, दिस इज नाइस। नेक्स्ट पीआर जो मेरे को रिसीव हुआ है वो है फ्रॉम डॉट इन की। मेरे को इस वीक में डॉट इन की के 3 पीआर रिसीव हुए जो मैंने फैला रखे हैं, बिकॉज इसमें आप बोलोगे तो अलग चीजें मिलेंगी जो ऐसे नहीं आया था, मैंने सब फैला दिया बिकॉज मेरे को वीडियो शूट करनी थी आज। पहला जो मेरे को पीआर रिसीव हुआ डॉट इन की का वो है देयर विटामिन C+E सनस्क्रीन एंड देयर मॉइस्चराइजर, जिसकी मुझे ये वाली सनस्क्रीन इतनी पसंद है ना, इतनी पसंद है, बहुत अच्छी सनस्क्रीन है। तो फर्स्ट इज दिस। नेक्स्ट भी आज जो मेरे को रिसीव हुआ है वो डॉट इन की का ही इनका जेंटल हाइड्रेटिंग फेस वॉश जो बहुत अच्छा है, और इनकी ये ब्लूबेरी हाइड्रेट सनस्क्रीन। आई डोंट नो डॉट इन की कोई भी फ्रूट क्यों नहीं छोड़ता, उनको हर एक फ्रूट से प्यार है, उन्हें हर एक फ्रूट पे कुछ ना कुछ प्रोडक्ट बना रखा है, बट आई लव यू डॉट इन की। नेक्स्ट पीआर डॉट इन का ये है, और अगला पीआर जो मेरे को डॉट इन का रिसीव हुआ है वो मैंने पैक कर दिया। मतलब मेरे को इसके लिए एक वो चाहिए, एक मिनट स्टैंड ठीक कर ली। तो मैंने पैक कर दिया, मैं इसको खोल देती हूँ। मेरे को इसके लिए ना गिफ्ट चाहिए था, थोड़ा बड़ा डब्बा, तो मैंने इसी डब्बे को पैक कर दिया। मेरे को बाद में रियलाइज हुआ कि प्रोडक्ट्स तो अंदर ही रह गए, तो मैं इसको खोल देती हूँ। तो क्या क्या करना पड़ेगा। अनदर डॉट इन की मेरे को। नेक्स्ट पीआर जो डॉट इन की से मेरे को रिसीव हुआ, ये इनका डीवा का जो डॉट इन की का फॉर्म अच्छे से एक्सप्लेन करना पड़ेगा, मैं करूंगी एक्सप्लेन। ये मेरे को ये इनके ग्लॉस लिप बाम रिसीव हुए हैं 4। इसमें से मेरे को इनका ये कैरमल किस
ओ माय गॉड, ये बहुत अच्छा है। सो ये 3 पीआर रिसीव हुए मेरे को डॉट एंड की से इस बार। 2 एजेंसी से रिसीव हुए हैं, एक डायरेक्ट डॉट एंड की से रिसीव हुआ है। जो लिप बाम वाला है वो मेरे को डायरेक्ट डॉट एंड की से रिसीव हुआ है, ये वाले मेरे को एजेंसी से रिसीव हुए। नेक्स्ट पीआर में सो मेरे को नेक्स्ट जो रिसीव हुआ है वो है द बेसिक से। आई डोंट नो द ब्रांड मच एंड मेरे को जिस एजेंसी से भी रिसीव हुआ मैंने उसको मना करा था प्लीज डोंट सेंड मी दिस पीआर, बट दे स्टिल हैव। सो आई विल थिंक मेरे को वीडियो बनानी है नहीं, बट या थैंक यू सो मच गाइस फॉर सेंडिंग इट। मतलब मेरे मना करने के बाद भी थैंक यू सो मच, आपने मेरे को भेज दिया। नेक्स्ट पीआर जो मेरे को रिसीव हुआ है एंड आई थिंक सो ये लास्ट है, मेरे को इस वीक इतने ही पीआर रिसीव हुए हैं। सो नेक्स्ट जो मेरे को अभी आया है, जस्ट अभी ये आया है स्टेज, मेरे को आज स्टेज के 2 पीआर आए। ये भी इनकी स्टोरी कैंपेन का था, जो इनकी नायिका की स्टोरी कैंपेन है, इसका है ये। एंड आई एम मोस्ट एक्साइटेड अबाउट दिस वन बिकॉज ये वाला मेरे को बहुत टाइम से यूज किया। ठीक है, तो मेरे को बहुत टाइम से स्टेज की 3-in-1 लिपस्टिक जो इनकी बहुत फेमस है कि 3-in-1 लिपस्टिक की एक शेड अलग होता है, एक शेड अलग होता है एंड इफ यू मिक्स ये तीसरा शेड बनाते हैं। तो मुझे स्टेज ने ये 3 लिपस्टिक्स भेजी हैं इनकी 3-in-1 वाली एंड आई एम सुपर एक्साइटेड टू ट्राई दीज। मैं जरूर अपने रिव्यूज दूंगी इस पे एंड या लेट मी शो यू कैसे होता है। मैंने भी नहीं देखा, मैं आपके सामने ही अनबॉक्स कर रही हूँ, इनको तो मैंने खोला भी नहीं है। चेज का जो पहला पीआर था मैंने खोल के लगा भी लिया, बट ये नहीं खोला। ओह यहाँ पे टेप लगी है। इतनी क्यों, इतना क्यों? ओके, वाओ, आई लव दिस। इनको लव ट्रायंगल 3-in-1 लिपस्टिक बोलते हैं। वाओ, सो अगर देख रहे हो ये शेड अलग है, ये शेड अलग है। इसमें ऐसा होता है फॉर अपर लिप्स यू अप्लाई दिस वन, फॉर लोअर लिप्स यू अप्लाई दिस वन एंड इन दोनों को मिक्स करोगे तो एक थर्ड शेड बनाते हैं विच इज क्वाइट इंटरेस्टिंग। सो लेट मी अप्लाई। सारे शेड्स खोल के दिखाती हूँ, जो मेरे को अच्छा लगेगा वो अप्लाई करके दिखाऊँ। सो मैंने लिपस्टिक हटा लिया, थोड़ी फैल गई है, हटा ली। सो नीचे मैं या तो ऊपर ही लगाती हूँ, ये थोड़ा न्यूड है, इट्स नॉट ओके। और नीचे ये दूसरा वाला शेड, नाइस। तो ये दोनों ही से अलग शेड आया एंड इट इज क्वाइट गुड। सो या मेरे को ऐसी ही 3 लिपस्टिक्स आई हैं, इनका भी अलग अलग है, मैं दिखाती हूँ ऊपर शेड कौन सा है। एक मैं नहीं बोलूंगी बस एक मैं, आई थिंक ये रेड कलर वाला होगा। ओके सो एक शेड इसका ब्राउन है, दूसरा इसका रेड है विच इज क्वाइट गुड। सो या मेरे को ये रिसीव हुए हैं स्टेज से विच इज क्वाइट इंटरेस्टिंग, मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं लिपस्टिक्स। तो मेरा इस हफ्ते का प्याज का डब्बा खाली हो गया है। हाँ, खाली हो गया है। ये मैंने पुराना रखा हुआ था, मेरे को आज वीडियो बनानी थी, व्हाट्सएप पे आ गया था, तो आज ही पूरा खाली हो गया है। सो दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो। मैं और पीआर अनबॉक्सिंग वीडियो जरूर बनाऊंगी बिकॉज आई लाइक अनबॉक्सिंग पीआर। मेरे को पीआर अनबॉक्स करना बहुत पसंद है, बट उनकी वीडियो बनाने में मेरे को मौत आती है। So that's it for today's video. I hope you like it. Please like, comment, and share, and subscribe to my channel. And yeah, that's it. See you in the next video. Bye bye.